वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। मैं हूं फ़ारूक और आप देख रहे हैं फ़ारूक मौलाना ऑफिशियल। आज मैं आपके सामने एक वीडियो लाया हूं जिसमें आप अपने ख़राब चार्जर की पिन बड़ी आसानी से ठीक कर सकते हैं। तो चलो दोस्तों फिर शुरू करते हैं वीडियो को। ये मैंने अभी ठीक किया है और यही आपको मैं अपनी वीडियो में दिखाने लगा हूँ। जी दोस्तों, दे पे तुसा एक ये भी मार्केट ही पिन आंदी पी है जिंदे पिछों इसका ये प्लस पॉइंट है और ये नेगेटिव। प्लस जो है वो उल्टी साइड पे और नेगेटिव राइट साइड पे इसका आपने टांका लगाना है। इसी मोबाइल पे लगा के मैं चेक करता हूँ। जी दोस्तों, ये आपके सामने है। अभी ये तैयार हो चुका है। आप भी इस तरह अपने ख़राब चार्जर को बड़ी आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। इतना ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है और आप इससे काफ़ी सारे अपने पैसे बचा सकते हैं। इसके बाद आपने इस पे थोड़ी सी एल्फी लगा लेनी है। ये आपके सामने पिन तैयार हो चुकी है और इस तरह आप भी अपने मोबाइल के चार्जर को बड़ी आसानी के साथ ठीक कर सकते हैं। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।